Thank you very much. Before starting my speech, I must congratulate Cadila that they are doing this type of CME advancement innovations, and one of the very few Indian countries, very few pharmaceutical company in India who has come up with new innovations approved by internationally approved as well as nationally approved. So at the outset, I am also thankful because I have been given a topic that is one of the most important public health challenges and one of the oldest public health challenges so far as medical faculty is concerned. Way back before the advent of civilization and before BC, in the mummies of pyramids, and we have seen the traces of this bacteria, Mycobacterium tuberculosis. I will take the opportunity and I will just speak in a mixed language so that I can be of very, whatever I wanted to deliver, I can be very, deliver it very clearly. So first, it is a recent advancement and my talk will be focused on four issues. First is the gray areas in the diagnostic. Still, we don't have a point of care, any diagnostic tool in the rural areas with which we can ascertain ourselves that he or she is suffering from tuberculosis or not. And these gray areas has given us more and more challenges. Sometimes some type of investigation diagnostics are banned. Sometimes some are coming but with a mixed response. We will see one by one each of the diagnostic updates. Isme kya kahin kami hai ki nahi? Second is treatment update. That is also a very big challenge. Aur aapko main bata dun ki one of the biggest challenge or one of the biggest, we will share the things, the data that we are at present currently practicing at a larger scale might be contributing to the load of multi-drug resistant tuberculosis or extensively drug resistant tuberculosis. We will see how. And then third is few updates which we should know about TB HIV co-infection. And fourth is Indian innovation. In brief, how we have done, the pharmaceuticals company has done innovation and which is largely getting accepted and it is doing fine. सबसे पहले तो इन महापुरुष को प्रणाम करते हुए शुरू करना है क्योंकि रॉबर्ट कॉक से ही माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस की शुरुआत पहचान हुई वे बैक 1886 और अभी जो गोल ट्रीटमेंट का इन्फेक्शन के साथ साथ जब से ट्रीटमेंट शुरू होती है देयर इज अ ह्यूज गैप यू सी इन द पिक्चर इन्फेक्शन देन लैटरली सिम्टम्स स्टार्ट्स उसके बाद हेल्थ केयर में गए देन टीबी टेस्टिंग के लिए गए रिजल्ट आए ट्रीटमेंट हुआ तब तक इस बीच में आप रेड लाइन देखें इतना ज्यादा गया है कि एक बार के अगर पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस का कोई पेशेंट कफ करता है 40-50 माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलाई निकलते हैं और एक साल में वो 10 से 12 को इन्फेक्ट कर सकता है और स्टिल वी आर हैविंग दिस बिग गैप ऑफ हैविंग इन्फेक्शन एंड स्टार्टिंग द ट्रीटमेंट दिस हैज टू बी रिड्यूस बट अनफॉर्चुनेटली अभी तक हम लोग इसको रिड्यूस नहीं कर पाए हैं जिससे कि पूल बर्डन बढ़ता जा रहा है टीबी इनोवेशन का चार्ट है कि 1882 रॉबर्ट कॉक्स डिस्कवर किए उसके बाद से जो चैलेंजेस आए वो 1963 के रिफॉर्मिसिन के बाद आफ्टर फोर डिकेड्स वी गॉट अ न्यू स्पेसिफिक एंटी ट्यूबरकुलर एजेंट बिडाक्विलिन और एक माइक्रोस्कोपी स्प्यूटम माइक्रोस्कोपी के बाद फर्स्ट टाइम कोई एक स्पेसिफिक टेस्ट आया जिसके बारे में बहुत हाइप हुई जीन एक्सपर्ट बहुत बड़े गैप के बाद बट उसमें भी क्या लिमिटेशंस हैं वी विल सी दैट टीबी डायग्नोस्टिक्स का प्रॉब्लम है व्हाट वी फील कि एंड व्हाट अदर सीरोलॉजिकल टेस्ट्स का बैन हुआ उसमें फील देयर इज सम डाइकोटमी और सम डिस्कनेक्ट अभी हम जो टीबी के प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं वो ओवर डायग्नोसिस से नहीं प्रॉब्लम हमारा है हमारा अंडर डायग्नोसिस से प्रॉब्लम है इविडेंस क्या है अंडर डायग्नोसिस प्रॉब्लम है इविडेंस है कि संख्या बढ़ रही है टीबी के रोगियों की एमडीआर टीबी बढ़ रहा है और एसडीआर टीबी बढ़ रहा है
अगर हम लोग ओवर डायग्नोज करते रहते हैं, जिसके कारण से बहुत सारे क्लेम्स होते हैं कि अननेसेसरी टीबी की दवाई चली, तो दवाई तो वायरल और बैक्टीरियल लोड कम जाता है स्पीटर। और बहुत बार आप देखेंगे कि अंडर डायग्नोसिस के कारण से बहुत बहुत सीवियर प्रॉब्लम्स होते जा रहे हैं, स्पेशली आफ्टर पोस्ट एचआईवी एरा। इविडेंस इज इंक्रीजिंग, वी डोंट हैव एनी इफेक्टिव पॉइंट ऑफ केयर डायग्नोस्टिक टूल येट अवेलेबल, जो कि रूरल एरियाज में आपको दे दे। और जिन एक्सपर्ट जो आए हैं वो रूरल एरियाज में अभी उतना कॉस्टली कार्ट्रिज कब तक कोई दे पाएगा, क्योंकि एक टेस्ट का दाम 3500 रुपए है। अर्बन एरियाज में भी यहाँ फ्री में शुरू हुआ है, सब्सिडाइज शुरू हुआ है अंदर वर्ल्ड हेल्थ पार्टनर, बट रूरल एरियाज में जहाँ की बिजली नहीं है, पानी नहीं है, वहां पर अगर जीन एक्सपर्ट को अगर यूज करना है तो इट इज लिटिल बिट चैलेंजिंग लॉजिस्टिकली। और वी डोंट हैव एनी अदर पॉइंट ऑफ केयर ट्रीट या डायग्नोस्टिक टूल स्टिल, बट स्टिल वी आर हैव सम लैंडमार्क प्रोग्रेस इन द लास्ट 4-5 years दैट विल डिस्कस। ये इनोवेशन जो टीबी डायग्नोस्टिक्स में अभी तक है या अभी तक जो अप्रूव्ड है उसका एक चार्ट है कि एंटीजन डिटेक्टर टेस्ट करते हैं यूरिन में भी, जस्ट आज उसके बारे में चर्चा करेंगे। यूरिन स्टिक से टेस्ट हो जाता है स्पेसिफिकली फॉर एचआईवी पेशेंट्स, दैट हैज बिकम अ गुड पॉइंट ऑफ योर डायग्नोस्टिक टूल स्पेशली फॉर एचआईवी एड्स पेशेंट, उसके बारे में एक लाइन बताएंगे। और उसके साथ साथ माइक्रोस्कोपिक विजुअलाइजेशन ऑफ बैक्टीरिया बहुत पुराना टेस्ट चल रहा है, कल्चर बहुत पुराना है, और जेनेटिक हर जगह आ रहा है टेस्टिंग के लिए, रेजिस्टेंस के लिए सब जगह, जैसे कि वायरस में जेनेटिक वॉज द की टू टेस्ट द रेजिस्टेंस म्यूटेशन, उसी तरह माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस में नाउ द कल्चर हैज टेकन द जेनेटिक हैज टेकन अपर हैंड, टेकिंग अपर हैंड सो फार एज द डायग्नोसिस ऑफ ड्रग रेजिस्टेंट माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस कंसर्न। इसके अलावा जो शरीर जो रिस्पॉन्स देता है सेलुलर और ह्यूमरल रिस्पॉन्स, उस पर कंट्रोवर्सी आई है। ह्यूमरल रिस्पॉन्स से हमारा IgG, IgM, IgA वाला टेस्टिंग बैन हो चुका है, और सेलुलर रिस्पॉन्स से टीबी गोल्ड अभी तक चल रहा है, उसके क्या एडवांटेजेस हैं, क्या डिसएडवांटेजेस हैं, क्या सेंसिटिविटी है, क्या स्पेसिफिसिटी, उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे संक्षेप में। स्पुटम स्मियर माइक्रोस्कोपी के बारे में सभी जानते हैं कि एक पॉजिटिव स्मियर रिक्वायर्स 5000 टू 10000 AFU पर माइक्रोन लीटर स्पुटम सैंपल में चाहिए। और स्पुटम माइक्रोस्कोपी आज के वैलिड चैलेंजेस में, जिसमें कि यूज ऑफ एंटीबायोटिक्स इज टू मच, और साथ ही साथ पैटर्न ऑफ चेंजिंग पैटर्न ऑफ टीबी इन्फेक्शन इज देयर, उसमें स्पुटम माइक्रोस्कोपी फ्रैंक नहीं आता है, बच्चों में नहीं आता है, एचआईवी के पेशेंट में नहीं आता है, इवन कोई जो दवाई खा लेते हैं अपने से ओवर द काउंटर सुप्रोफ्लॉक्सासिन खा लिए, उनमें भी नहीं आता है, दब जाता है उस समय, क्योंकि उसको चाहिए 5000 से 10000, वो तो उस समय नहीं आया, स्केप कर गया। और आपके सब प्रोग्राम बेस्ड है स्प्यूटम पर, स्प्यूटम पर, स्प्यूटम पर, और उस पर जब बेस्ड है और जब भी उसका वायरस उसका माइक्रोबैक्टीरियल प्रोड्यूसर का लोड खत्म हो गया, कम हो गया, स्पुटम में आएंगे नहीं, और वो बहुत प्रॉब्लम करता है। 2-3 टेक्निक्स है जिससे कि स्पुटम की सेंसिटिविटी बढ़ाई जा सकती है। ब्लीच एंड सेंट्रीफ्यूजन 18% से बढ़ा सकता है उसकी सेंसिटिविटी को, और केमिकल ओवरनाइट सेडिमेंटेशन और इस तरह से फ्लोरेसेंस जैसे माइक्रोस्कोपी तो कुछ बढ़ाया जा सकता है, बट स्टिल द चैलेंज रिमेन्स। ये जो आंकड़ा, ये जो फोटो है आपके पास माइक्रोबैक्टीरियल ट्यूबरकुलोसिस का, ये उसी में 5000-10000 वाले में इस तरह का आता है हाई लेवल। इसके आगे जो कैजिस नेक्रोटिक मटेरियल का टिपिकल फोटो आता है, ये टिपिकल फोटो भी ग्रैनुलोमा फॉर्मेशन, ये बहुत बार आज के दिन में एचआईवी के केसेस में, आने केसेस में नहीं भी दिखता है, और नॉन क्लासिकल मिस पिक्चर ऑफ एचआईवी, ये एचआईवी का है टिश्यू फॉर द पेशेंट इन्फेक्टेड विद एचआईवी और टीबी विद एडवांस इम्यून डिफिशियंसी दैट शोज मोनो क्लियर इन्फिल्ट्रेट बट एक्सेस टू ग्रैनुलोमा फॉर्मेशन। तो इसके पैथोलॉजी में कभी कभी चैलेंजेस आते हैं, और स्पुटम स्मियर एग्जामिनेशन मिसेज द डायग्नोसिस ड्यूरिंग 50-70% ऑफ केसेस समटाइम्स। कल्चर रिमेन्स द गोल्ड स्टैंडर्ड डायग्नोसिस टू बैक्टीरियल ट्यूबरकुलोसिस, मोर सेंसिटिव जरूर जाते हैं, 10-100 AFU पर माइक्रोन लीटर में ये पकड़ लेता है, बट द चैलेंज इज इट टेक्स टाइम, 3 हफ्ते 6 हफ्ते तक जितना भी फास्ट हो वो लग जाता है। सीरोलॉजिकल पर एक दो क्वेश्चन क्वेरी आपके सामने रखते हुए कि ये IgG, IgM, IgA अब जो ह्यूमन रिस्पॉन्स होता था उस पर हम लोग टेस्ट करते थे और उस पर दवाइयां चलती थी। लेटर ऑन
उसके जो सेंसिटिविटी स्पेसिफिसिटी थे आप इस डेटा में देखेंगे कि सेंसिटिविटी क्रम है स्पेसिफिसिटी इसका बहुत ज्यादा है 80 है 99% 83 99% 37 100% 97 90 डिफरेंट डायग्नोस्टिक किट्स हैं उसके सेंसिटिविटी और स्पेसिफिसिटी जो IgM IgG से मिलते थे उसके इस पर दर्शाए गए हैं सेंसिटिविटी इज लेस स्पेसिफिसिटी इज मोर और इसके बाद इम्यूनोलॉजिकल has low sensitivity and high specificity, true negative rate इसका ठीक है इसलिए false positive कुछ आते हैं इसमें दो राय नहीं है there were more false positive and some false negative also in immunological response in this type of test. लेकिन advantage था उसका क्या advantage ये था कि जो clinician है उनको एक base चाहिए और collaborative evidence जो भी आ रहा है ESR आ रहा है family history strong आ रहा है पेट में retroperitoneal lymph node है mesenteric lymph node है और empirically there to improve कर रहा है तो this with the point of care treatment अगर आपके पास tool है जो rural areas में भी हो सकता है तो अब उसका gap fulfill करने के पहले ban करना हमारी समझ से अंडर डायग्नोसिस को बढ़ावा दिया जा सकता है क्योंकि फॉल्स पॉजिटिव अगर है तो उतनी चिंता हमारे लिए नहीं आज के आज एक्सपीआर और एनडीआर हमारे सोसाइटी में अगर फैल गया तो व्हाट विल हेल्प इट इज अ वेरी डिफिकल्ट सिचुएशन 50% मॉर्टिटी आई एम सीइंग इन माय क्लिनिक इन एमडीआर और टिपिकल एक्सपीआर केसेस इवन दो आफ्टर फुल डोज ट्रीटमेंट इतना टॉक्सिक कंप्लायंस नहीं और पुअर एपेटाइट पुअर फिजिक्स तो इसलिए बहुत दिक्कत है और फिजिशियन क्या फॉलो अप साइड इफेक्ट अगर उसको नहीं है और दवाई खा रहे हैं कुछ प्रॉब्लम है तो वो फिजिशियन क्या हैंडल दैट बट इट वाज 2011 WHO इशूड अ पॉलिसी स्टेटिंग कमर्शियल सीरोलॉजिकल टेस्ट प्रोवाइड इन कंसिस्टेंसी एंड इट वाज बैन एंड इंपोर्ट एंड सेल ऑफ ट्यूबरकुलोसिस सीरोलॉजिकल टेस्ट वाज बैन डू मोर हार्म देन गुड इट इज कंडीशन दैट मे बी बट इफ वी हैव अ बेटर टूल व्हिच इज a point of care tool, then we can. But if you don't have, we are in a lull. Now what happened? We see in the next slide what has happened. अब क्या हुआ है कि जो वही तरह का स्पेसिफिसिटी और सेंसिटिविटी था जो 300 रुपए में होता था आज के दिन में रूरल रिजर्व टीवी गोल्ड में कन्वर्ट कर गया है जो 2100 रुपए का बहुत ज्यादा सेंसिटिविटी स्पेसिफिसिटी में अंतर नहीं है लेकिन प्राइस में पुअर लोग का डिजीज है और उसे धड़ने से निकाल रहा है इंटरफेरोन गामा रिलीजिंग ऐसे IgRA सेलुलर रिस्पॉन्स से होता है ऐसे टू डिटेक्ट इंटरफेरोन अल्फा प्रोडक्शन बाय सेंसिटाइज्ड टी सेल रिस्पॉन्स चैलेंज विद स्पेसिफिक एंटीजन फ्रॉम RD1 रीजन ऑफ द माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस जीनोम जिसको कि हम लोग डिटेक्ट करते हैं और डिटेक्ट करते हैं टी स्पॉट टीबी से किट से और क्वांटिफेरोन टीबी गोल्ड ट्यूब से बट दिस इज ऑल्सो विद द सेम पॉजिटिव रिजल्ट ऑफ दिस टेस्ट अलोन इज नॉट सफिशियंट फॉर मेकिंग डायग्नोसिस ऑफ एक्टिव पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस बट BCG का जिसको पड़ा हुआ उससे इसका मास्किंग नहीं होता या फिर इसका प्रॉब्लम नहीं होता है ओवर TST वाला प्रॉब्लम नहीं होता है इसका ये बात है या HIV में भी इसका इन्फ्लुएंस उसका नहीं होता है इसके जो रिजल्ट है ऊपर ये भी अलग बात है बट द कॉस्ट लास्ट वन 2100 कंपेयर टू 300 दैट वॉज विद द ELISA दिस इम्यूनोलॉजिकल इम्यूनोलॉजिकल IgG IgM If there are more than 90% sensitivity for active TB, more specific than tuberculin testing, and may not be compromised by immunosuppression related to HIV infection. इसके बाद अभी WHO का इंडोर्स जो टेस्ट है आज के दिन में आपके लिए ट्यूबरकुलोसिस के लिए वो लिक्विड कल्चर जो पुराना कल्चर चल रहा है 6 हफ्ते तक का लिक्विड फॉल्स कल्चर और ऑटोमेटिक जीन एक्सपोर्ट जो एमडीआर स्क्रीनिंग और मॉलिक्यूलर लाइन प्रोबेसेस जो कल्चर से निकाल करके वो रिफॉम्पिसिन आइसोनियाज़ाइड दोनों का जेनेटिक म्यूटेशन से देख करके रेजिस्टेंस का पैटर्न निकाल सकता है ये अप्रूव्ड है WHO से आज के दिन में जीन एक्सपर्ट कार्टेज बेस्ड है और सब आप जानते हैं कि वो स्प्यूटम में माइक्रोबैक्टीरियम को देखता भी पकड़ता भी है और रिफॉम्पिसिन रेजिस्टेंस को भी टेस्ट करता है So at one stretch, it was hyped and it was so much talked about at United Nations and WHO, where I also had been a part of the discussion. और इतना ज्यादा था उस समय तक नहीं कि पूरे के पूरे वर्ल्ड में जैसे माइक्रोबैक्टीरिया जीन एक्सपर्ट आ जाएगा तो टीवी खत्म हो जाएगी और बेस था कि रिफॉम्पिसिन और स्प्यूटम में माइक्रोबैक्टीरियम यू विल डिटेक्ट वेरी प्रिसाइसली बट
उसका भी सेंसिटिविटी आप देखें एक्स्ट्रा पल स्पीयर निगेटिव पल्मोनरी टीबी है तो मात्र 57 to 83%, एंड इफ 81.3% सेंसिटिविटी फॉर एक्स्ट्रा पल्मोनरी टीबी इट कंपेयर्ड विद अदर्स फॉर एक्स्ट्रा टू फार एज एक्स्ट्रा पल्मोनरी इज कंसर्न और WHO का अप्रूवल अभी तक पल्मोनरी पर है उसके स्प्यूटम पर है अभी कंडीशनल अप्रूवल में प्लूरल फ्लूरा या अलग अदर जगह का भी उससे जीन एक्सपर्ट करने के लिए रिकमेंडेशन है लेकिन उसमें कुछ और केमिकल ट्रीटमेंट किया जाना पड़ता है उस केमिकल उस सैंपल का तब जीन एक्सपर्ट एक्स्ट्रा पल्मोनरी का भी कर सकते हैं बट इट इज नॉट हाईली रिलायबल नॉट हाईली रिकमेंडेबल बाई WHO इटसेल्फ इस प्यूटम के लिए अभी भी रिकमेंडेशन है बट अभी क्या हुआ नेक्स्ट अभी देखे 26 अप्रैल 2014 एम्स का रिपोर्ट आता है मच हाइट न्यू ट्यूबरकुलोसिस टेस्ट गिव्स इनएक्यूरेट रिजल्ट और एम्स के बड़े से लैब में इनफैक्ट वन आउट ऑफ एवरी 3 स्पूटम सैंपल पुट टू टेस्ट यूजिंग दिस टेक्निक ये फॉल्स सेंसिटिव टू टीबी ड्रग रिफामिसिन व्हेन दे वर ओरिजिनली ड्रग रजिस्टर्ड और इसमें दे दिया था कि ड्रग सेंसिटिव है और इस WHO में बहुत बड़ा बवाल हुआ कि ये कैसे रिपोर्ट आया माइक्रोबायोलॉजी के हेड डॉक्टर सरमन सिंह ने कहा कि मे बी जेनेटिक डिफरेंसेस हो सकता है जिसके कारण से अफ्रीका में काम करता हो हमारे यहाँ ये रिपोर्ट है और दिस रिपोर्ट आउट ऑफ एवरी 3 स्पूटम में एक स्पूटम का आ रहा है दिस इज अ बिग बिग चैलेंज तो इसके बाद है MDR प्लस वही कल्चर से लेकर के या स्पूटम मटेरियल से जेनेटिक एनालिसिस करके उसमें 5 घंटे में रिफामिसिन एनालिसिस बोथ रेशियोस दे सकता है लेकिन पॉइंट ऑफ केयर न्यू टेस्ट इन HIV TB को इन्फेक्शन पेशेंट में आया है वो किट का टेस्ट है वो लैब यूरिन से टेस्ट होता है और दैट इज वेरी हाई सेंसिटिविटी विद वेरी हाई सेंसिटिविटी जब पेशेंट का CD4 बहुत कम होता है उसमें क्या होता है कि यूरिन ऐसे फॉर माइक्रोबैक्टीरियल लाइपो एरेबीमो मेम्बर LAM करके रहते हैं और यूरिन बेस्ड किट रहता है जिसमें कि बस टेस्ट करना है और उसमें कंट्रोल और पेशेंट रिजल्ट विंडो रहता है और विद हाई एक्यूरेसी इन एडवांस्ड HIV तो इस तरह का टेस्ट HIV ARD के क्लिनिक में रखना बहुत जरूरी है क्योंकि अभी तक HIV के लिए बेस जो है वो स्प्यूटम माइक्रोस्कोपी है और मोर देन आई टेल यू मोर देन 50 to 60% इवन विद पल्मोनरी स्प्यूटम माइक्रोस्कोपी इज निगेटिव इन HIV केसेस उसमें दवाई खा दिया कुछ भी फ्लोक्सासिन खा दिया कुछ भी दबिया दिखा दे उसको भेज दिया कि डिब्बा नहीं मिलेगा डिब्बा नहीं मिलेगा तो फैला रहा है फिर और चैलेंज होता जा रहा है हमारे सोसाइटी में ये लैब टेस्ट का ग्राफ जो देखे कि जितना CD4 कम रहता है उतना सेंसिटिविटी इसकी हाई रहती है अब इसमें प्रॉब्लम 2-3 है ट्रीटमेंट अपडेट्स में ये चैलेंज भी बहुत इंपॉर्टेंट है इश्यूज क्या क्या है इंटरमीडिएट थेरेपी अक्टूबर 2010 में WHO ने नहीं रिकमेंड किया और कहा कि एज सून एज पॉसिबल HIV को इन्फेक्शन में इंटरमीडिएट डॉट थेरेपी नहीं चलनी चाहिए क्योंकि उसका रिलैप्स रेट बहुत हाई है मैं इथियोपिया में पहले कार्य करता था उसके बाद जब आया टीबी कंट्रोल प्रोग्राम में यहाँ उस समय पायलट प्रोजेक्ट WHO कंसल्टेंट के रूप में जब पायलट प्रोजेक्ट वैशाली में चल रहा था तब हम लोगों ने देखा था कि जो डॉट्स का इंटरमीडिएट फेज एक दिन बीच करके दवाइयां डिब्बा दी जा रही हैं और जब HIV में ये दिया जा रहा था रिलैप्स रेट बहुत हाई है जो SPS SPLS सीनियर ट्रीटमेंट सुपरवाइजर सीनियर ट्रीटमेंट लैब सुपरवाइजर कहे जाते हैं मोटाकी मिलता था उस समय कॉन्फिडेंशियली जब हम लोगों ने बात की यू कैंट बिलीव एज मच एज 30% रिलैप्स आफ्टर 5 to 6 years ऑफ दिस डॉट्स ट्रीटमेंट विद HIV इन्फेक्शन इज देयर यहां पर गैप है यहां पर डेटा आना चाहिए और यहां पर करेक्शन आना चाहिए हमारे गाइडलाइंस में इमीडिएट ये मैं बात बता रहा हूं आई रिटर्न बैक इन 2004-05 उस समय और आज हो गया 2014 ये रिलैप्स रेट बहुत हाई था HIV के पेशेंट्स में यदि आप डॉट्स दे रहे हैं तो 2010 के अक्टूबर में WHO का रिकमेंडेशन आता है कि इंटरमीडिएट थेरेपी नॉट रिकमेंडेड इन इंटेंसिव फेज और अब तो है कि इंटरमीडिएट थेरेपी इज नॉट टू बी गिवन इन HIV केस डेली ट्रीटमेंट शुड बी गिवन बट स्टिल वी आर गिविंग डॉट्स एंड when we write to Central TB Division New Delhi कि please do urgently correct this thing then in the process there are logistics
और इसी तरह का लॉजिस्टिक हुआ है करेक्शन अभी, जिसके कारण से इंडिया आई बिलीव की बात, आई वॉज पार्ट ऑफ दैट, आई वॉज WHO कंसल्टेंट। कैट वन में जब दो महीने के बाद फखार पॉजिटिव आता है तो तीसरा महीना के बाद उसमें खाली एक कैट टू का डाल करके स्ट्रेप्टोमाइसिन स्विच जोड़ दी जाती है। जब आप नहीं जानते हैं कि क्यों उसका फखार पॉजिटिव आ रहा है, दैट माइट बी मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट ट्यूबरकुलोसिस, और हम 5 महीने फिर उसको खिला दें, 5 महीने एक तो स्ट्रेप्टोमाइसिन की टॉक्सिसिटी किया और 5 महीने अदर वो MDR के लिए, तो स्प्रेड कितना कर दिया वहां सोसाइटी में। ये उसका अगर कॉस्ट इफेक्टिवनेस निकाला जाए, उसका अगर कॉस्ट इकोनॉमिक एनालिसिस निकाला जाए, तो कई गुना ज्यादा है कि हम 5 महीने इसको खिला करके ट्रायल देख रहे हैं। वहीं पर कल्चर करा लेंगे तो बहुत कॉस्ट कम जाएगा, मॉर्टेलिटी मॉर्बिलिटी स्प्रेड ऑफ ट्यूबरकुलोसिस बैसिला इन द एनवायरमेंट फ्रॉम योर एंड आवर नियर एंड डियर वन, रिलैप्स वाज वेरी हाई, ड्यूरेशन ऑफ ट्रीटमेंट 6 महीने 6 महीने 6 महीने। I never give any of HIV patients 6 months therapy. I give always at least 9 months. And at least 9 months in general cases also, HIV cases mein aur thoda sa bada sakte hain. Kyunki I have seen the data, undisclosed data, that 6 months dot treatment in HIV is, the relapse rate is almost 30% after 5 to 6 years. And there is no weight relation in dose calculation. 28 किलो का हड्डी गुड्डी वाला आदमी गया उसको भी डिब्बा थमा दिया, 100 किलो का आदमी गया उसको भी डिब्बा थमा दिया। व्हाट टाइप ऑफ ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल, इंडिविजुअलाइज ट्रीटमेंट अप्रोच इज मस्ट इंक्रीज। टीबी के लिए कोई स्टैंडर्ड नहीं हो सकता कि हम 6 महीना यही फिक्स खिला दिया ठीक हो गया हटा दो। उसको डायबिटीज हो सकता है उसके अंदर, उसके अंदर कैंसर हो सकता है, उसके अंदर HIV हो सकता है, उसके अंदर ऐसा बाल ड्रफन, उसके अंदर कोई चीज हो सकती है, हेपेटिक टॉक्सिसिटी हो सकती है, गैस्ट्रोएंटेराइटिस, उसको टॉलरेट नहीं कर रहा है, खा नहीं पा रहा है, तो इसलिए बहुत सारे फीचर्स हैं जिसमें कि इंडिविजुअलाइज अप्रोच ट्यूबरक्लोसिस ट्रीटमेंट बहुत जरूरी है, इस पर अपडेट्स होने चाहिए और इस पर फिक्स नहीं रखना चाहिए। उसी के आधार क्या हुआ कि रिसेंट चेंजेस गाइडलाइन में भी आना पड़ा, इंडियन जो टीबी ट्रीटमेंट का था पहले 2 महीने का 4 दवाइयां और 4 महीने कंटिन्यूएशन फेज में 2 दवाइयां, अभी 2 दवाइयां नहीं है, अब जुट गई 3 दवाइयां, अभी लेटेस्ट एडिशन इन कंटिन्यूएशन फेज इज इथाक्विटॉल, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का रिकमेंडेशन जो WHO का आया है, अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा है अभी जस्ट रिसेंटली कि इंटेंसिव फेज में 4 दवाइयां दीजिए, लेकिन कंटिन्यूएशन फेज जो आपका 4 महीने का है उसमें 2 दवाइयां तो जगह 3 दवाइयां दीजिए। कहीं ना कहीं हम लोग गैप था, इसलिए इस तरह के चेंजेस आए हैं। और जो प्रीवियसली ट्रीटेड केसेस में कोई चेंजेस नहीं है, इंटेंसिव फेज में 2 मंथ 5 दवाइयां, 1 महीने के लिए फिर 4 दवाइयां और फिर 5 महीने के लिए वही 3 दवाइयां। लेकिन वहीं पर चैलेंज यह था कि शायद अगर कैट वन से कैट टू में हम लोग जो डाले हैं अभी तक उसमें शायद हम लोग MDR के पूल में लोड बढ़ाए हैं, और ये जो एनालिसिस हुआ है टीबी पेशेंट विद एन अप्रोप्रिएट रेजिमेन हैव अ 24-27 फोल्ड हायर रिस्क ऑफ डेवलपिंग MDR। ये 2012 में ये पब्लिश हुआ था कि इस तरह के प्रॉब्लम आ रहे हैं। टीबी HIV में जो कुछ अपडेट्स जानने चाहिए, ये बिल क्लिंटन का इनिशिएटिव था और UN में जो UN क्राइम अचीव 2011 के जून में आई वाज आल्सो पार्टिसिपेंट वन ऑफ द पार्टिसिपेंट ऑफ दैट, उसने कहा कि वी आर लिविंग विद एड्स एंड डाइंग ऑफ टीबी। ये स्लोगन था पूरा, एड्स से हमको कुछ नहीं हो रहा क्योंकि उसके लिए एकदम स्टैंडर्ड दवाइयां हैं, एक दवाई खाइए लॉन्जिविटी 20 साल का मैथमेटिकल मॉडलिंग कहता है कि 20 साल के व्यक्ति को आज एड्स है उसको कोई कोमॉर्बिडिटी नहीं है, 50 साल और 70 साल आराम से रहेगा, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन हमारे यहाँ टीबी का इतना ग्रे एरिया है, इतने स्टैंडर्डाइजेशन नहीं है, इतने डायग्नोस्टिक्स नहीं है, इतने ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल नहीं है, इतना अंडर डायग्नोसिस है कि डाइंग ऑफ टीबी, और दैट वॉज द स्लोगन। उसके बाद चेंजेस किया गया और ARP एंटी रेट्रोवायरल ट्रीटमेंट में भी चेंजेस, जो बेसिक चेंजेस आए उसमें बहुत बड़ा चेंजेस आया। HTPN-052 स्टडी हुई और इस पर HTPN-052 स्टडी के आधार पर यह देखा गया जिसमें सीरो डिस्पॉटेड कपल है, अगर अर्ली ट्रीट करते हैं, पति को है पत्नी को नहीं है, पत्नी को है पति को नहीं है, इस सीरो डिस्पॉटेड कपल में जिसमें भी आप अर्ली ट्रीट किए, ट्रांसमिशन वॉज प्रैक्टिकली स्टॉप टू द अदर पार्टनर, और इसको बीच में इस स्टडी को रोकना पड़ा, इतना ज्यादा बेनिफिट था। इसके आधार पर प्रिवेंशन एज ट्रीटमेंट का कंसेप्ट आया एंड अर्ली ट्रीटमेंट का कंसेप्ट आया
और ये भी देखा गया कि अगर आप एचआईवी को अर्ली ट्रीट कर देते हैं तो टीबी उसको होता ही नहीं। टीबी होता है जब CD4 घटते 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 आ गया, तब उसको टीबी हुआ, तब हम दवाई शुरू की। ये चेंजेस आया और ये कैमिलिया सैपिड एंड स्ट्राइड बड़े बड़े स्टडी में जिन्होंने इस चेंजेस को लाया कि अर्ली ट्रीटमेंट से टीबी होने की संभावनाएं कम है और टीबी को एज सुन एज पॉसिबल ट्रीट करना है और एचआईवी एड्स की दवा भी एज सुन एज पॉसिबल देनी है। प्रिवेंट टीबी इन पर्सन विद एचआईवी, गिव अर्ली एंटी एंड अल्टरनेटिव प्रोफिलैक्टिक ट्रीटमेंट। रिकमेंडेशन भी इसी बेस पर आ गया टीबी को देखते हुए बढ़ते हुए कि 500 CD4 पर हर एक जगह वर्ल्ड में दवाइयां दी जाती है। हमारे यहाँ दवाइयां कम है, रोगी जाने हैं, पेशेंट्स जाने हैं, इसलिए दे आर गिवन ओनली आफ्टर 350, बट इट शुड बी 500। और नया डिबेट है कि टेस्ट एंड ट्रीट, बट इट इज कॉस्टिंग ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी, बट दे शोड इन इकोनॉमिक्स एंड बड़े से जर्नल का टॉप पेज आया था, उसमें लिखा था कि फॉर ट्रीटिंग अर्ली यू आर स्टॉपिंग द स्प्रेड। और ब्रिटिश कोलंबिया में टेस्ट एंड ट्रीट किए, मॉन्टेगुमियर वो इंटरनेशनल एड्स सोसाइटी के हेड है, उस इलाके में जीरो ट्रांसमिशन हो चुका है, वहां कोई नया इंसिडेंस नहीं है, जबकि वहां इंसिडेंस बहुत था ब्रिटिश कोलंबिया कनाडा में। जब टेस्ट एंड ट्रीट करना शुरू किया, वायरल लोड इतना कम गया कि ट्रांसमिशन ही रुक गया। अब कॉस्ट इफेक्टिव एनालिसिस करते हैं, टेस्ट एंड ट्रीट में कितना कॉस्ट लगा और लाइफ लॉन्ग अगर एक बार किसी को हो गया तो हमको कितना कॉस्ट लगेगा। और दे हैव वेरी क्लियरली शोन कि इनिशियल खर्चा होगा लेकिन लाइफ लॉन्ग जो मॉर्टेलिटी, मॉर्बिडिटी, सोसाइटी टेंशन, परिवार टेंशन, दवाइयां, कोमॉर्बिडिटी, तो सबका जो खर्चा होगा उससे कम खर्चा इफ यू आर गोइंग फॉर टेस्ट एंड ट्रीट होता है। इट इज स्टिल अंडर डिबेट। WHO का गाइडलाइन यही आया है कि ऑल एचआईवी टीबी पेशेंट एलिजिबल फॉर ART रिगार्डलेस ऑफ CD4, सबको देना है और ART एज सून एज पॉसिबल स्टार्ट ऑफ टीबी ट्रीटमेंट करना है। और एक जगह खाली ART एंटीरेट्रोवायरल टीबी में डीले से देना है, वो है टीबी मेनिंजाइटिस, क्योंकि IV से इतना सीवियर मेनिंजाइटिस होता है इम्यून रिकंस्ट्रक्शन वाला, दैट कैन लीड टू डेथ। तो केवल एक जगह छोड़ करके टीबी मेनिंजाइटिस, जिसमें कि पहले टीबी दवाइयां चला के सप्रेस कर देना है और तब फिर ART शुरू करनी है। अदर प्लेसेस वेयर एवर देयर इज टीबी, स्टार्ट ART एज सून एज द पेशेंट इज टॉलरेटिंग टीबी दवाइयां। उसमें कहीं कोई गैप नहीं है कि 2 ही हफ्ता रुकी है, 3 हफ्ता या 4 हफ्ता रुकी है, 6 हफ्ता रुकी। यू कैन स्टार्ट एज सून एज द पेशेंट हैज स्टार्टेड टॉलरेटिंग द टीबी मेडिसिन। अब एक लास्ट में मेरा लास्ट 2-3 स्लाइड जो बचा है वो बूस्टिंग इफेक्ट पर है। बूस्टिंग इफेक्ट में ये है कि देखा गया कि एचआईवी एड्स 1990s में प्रोटीएज इनहिबिटर आया, थर्ड लाइन ऑफ मेडिसिन आफ्टर NRTI प्रोटीएज इनहिबिटर आया। इट वाज वंडरफुल मेडिसिन, लेकिन पिल बर्डन, एक एक दिन में 30-30 गोलियां खानी पड़ती, कॉम्प्लायंस नहीं था, पेट दर्द करता था, लैटरिन होते रहती थी। और उसका रिटोनोविर प्रोटीएज इनहिबिटर आया तो वो देखा कि वो इंड्यूस करता है और साइटोक्रोम पी इनहिबिट करता है, साइटोक्रोम पी 450 एंजाइम, और वो रिड्यूस करता है दूसरे प्रोटीएज इनहिबिटर के मेटाबोलाइजेशन को। उसका बायोअवेलेबिलिटी बहुत बढ़ जाता है और एरिया अंडर कर मैक्सिमम कंसंट्रेशन सब बढ़ जाता है। ये एक बहुत बड़ा ART के ट्रीटमेंट में बूस्टिंग इफेक्ट ऑफ रिटोनोविर एक भूल बन कर गया है, जिसमें कि जो पिल बर्डन था वो हाफ से भी कम हो गया। पिल बर्डन जो 30-30 गोली खाते थे, 20-20 गोली, हाफ लाइफ बहुत कम और उसका मेटाबोलाइजेशन इतना हाई, उस सबको रोक दिया और रिटोनोविर के साथ बूस्ट कर दिया, 1 से 2 दवाइयां पर डे पर आ गए और लॉन्जिविटी बढ़ने लगी, टॉलरेबिलिटी बढ़ने लगी, एडहेरेंस बढ़ने लगा, साइड इफेक्ट्स घटने लगा और पेशेंट स्टार्टेड फीलिंग वेरी वेल। और वो एक बहुत बड़ा चेंजेस था, एडहेर करने लगा और लॉन्जिविटी बढ़ी। उसी का हेल्प लेते हुए देखा गया कि बूस्टिंग इफेक्ट इज डूइंग वंडरफुल स्टिल इन HIV/AIDS। और अभी यहाँ रिजोरिन नाम की इंडियन इनोवेशन से एक दवाई आई उसी बेस पर, उसी प्रिंसिपल पर, जो अप्रूव हुआ DGCI में 2009 में फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ ड्रग सेंसिटिविटी। उसमें क्या था कि पिपेरिन जो एक्सट्रैक्ट ऑफ ब्लैक पेपर, वो बायो इनहांसर बहुत दिनों से हम लोग जानते हैं कि है, उसका 10 मिलीग्राम का मिश्रण इसके साथ एफम्फिसिन एंड आइसोनियाज़िड के साथ उसमें दिया गया और इट वाज शोन दैट द कंसंट्रेशन इज एज गुड एज रिफम्फिसिन 450 मिलीग्राम, जबकि इसमें 200 मिलीग्राम का रिफम्फिसिन है। एंड एफिकेसी इज ऑल्सो वेरी गुड। उसमें जो कंपेयर किया गया रिफम्फिसिन 450 प्लस रिजोरिन 200 विद पिपेरिन 10 मिलीग्राम जो कि
दवा एनहांस करता है उसकी अवेलेबिलिटी को, तो क्लिनिकल एफिशिएंसी वाज वेरी हाई एट पार विद स्टैंडर्ड रेजिमेंट। जीआई टॉलरेबिलिटी, हम सब देखते हैं कि बहुत प्रॉब्लम होता है कभी टीबी की दवाइयों को देने में, दैट इम्प्रूव रिस्क ऑफ हेपेटाइटिस रिड्यूस सब्सटैंशियली एंड एडहेरेंस वॉज वेरी हाई। तो इसके द पेशेंट दो वही प्रोमिसिंग जो दवाइयां अभी आई है न्यूअर ड्रग्स इन द टीबी मार्केट इज बेटाक्विलिन, यूएसडीए अप्रूव्ड है और एमडीआर टीबी के लिए बहुत अच्छी दवाई है और ये इंडिया में आ चुका है, बट अभी आने के बाद इट इज नॉट फॉर जनरल प्रैक्टिशनर, इट इज ओनली गवर्नमेंट सेक्टर जहां की डॉक्टर्स चल रहा है, दे कैन प्रिस्क्राइब, बट वी डिमांड दैट मैक्सिमम केसेस प्राइवेट देखते हैं और बहुत बार बहुत सारे सीवियर एमडीआर केसेस होते हैं, इट शुड बी मेड अवेलेबल टू द जुडिशियस थिंकिंग एंड जुडिशियस यूजेस अप टू द प्राइवेट प्रैक्टिशनर। हम लोग पढ़े इसीलिए हैं कि इसका यूज कर सकते हैं एंड इट इज नॉट, इट इज द प्रॉब्लम कि हमेशा मिस्ट्रस्ट था कि ये तो ओवर इसको दवाई चला दिया इसको जरूरत नहीं थी, इसको नहीं चला इसको जरूरत थी, हमेशा क्वेश्चन मार्क लगा रहता है। हम लोग से किसी से नहीं पूछा या लार्ज स्टडी में कि आप आईजीएम आईजीए वाला जो क्लिनिशियन है उसको आपका कैसा फीडबैक रहा क्लिनिक्स का, वो फीडबैक लिया जाना चाहिए रूरल एरिया से आपसे हमसे सबसे, तब जाकर के डिसीजन होना चाहिए। एक डिसाइड ऐसा नहीं होना चाहिए पायलट का जोन को आउट कर दो मार्केट से, नेक्स्ट डे फिर रख दो, ये इस तरह का सिस्टम नहीं होना चाहिए। और सेवरल ट्रायल्स अभी चल रहा है शॉर्ट इन ड्यूरेशन करने के लिए जिससे कि उसकी कंप्लायंस है, ट्रीटमेंट एडहेरेंस हो, तो फॉर जनरल टीबी नई केसेज ऑल्सो एंड फॉर एमडीआर केसेज ऑल्सो टाइम बहुत कम है, इसलिए आई थैंक यू वेरी मच फॉर योर।